चलिए फ्रेंड्स, अभी जा रहा हूँ बुरूम खाएँ। कंप्रेसर फिटिंग करने का है। डिफ्यूजर कंप्रेसर निकाल के दूसरे फ्रिज में लगाने का है वेस्टर्न के कंप्रेसर बैग। चलिए जाते उधर जाके देखिए फ्रेंड्स, आ चुके हैं। ये डिफ्यूजर इसका बॉडी लीकेज है, दूसरे कंप्रेसर निकाल के लेंगे, वहाँ से जाके लगा लेंगे। देख सकते हो पीछे है इसको कंप्रेसर लगाने का, इस फ्रिज को। ये देखो, ये कंप्रेसर लगा हुआ है। क्या करूँ? नाला बंद कर। ठीक है, चार्जिंग करके हो गया, कंप्रेसर बदल के कूलिंग पे आ गया। चलो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो और फॉलो करना मत भूलो।